असलम फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई YouTube चैनल तो आज की वीडियो में हम बहुत ही मज़ेदार टिक्का पिज़्ज़ा बनाने जाने हैं ओवन के अंदर तो उसके लिए मैं ले रही हूँ चार कप मैदा ठीक है तो हम इस तरह मैदे को बिल्कुल बराबर जो है पैयर करके रख लेंगे और इसमें से मैंने तकरीबन 50 ग्राम जो मैदा है वो सेपरेट कर लिया है हमारे बाद में इस्तेमाल के लिए तो इसमें हमने वन बाई फोर टी सॉल्ट शामिल किया है टू टी हम लोगों ने शामिल किया है यीस्ट और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे मेल्टेड बटर मेल्टेड बटर शामिल करने के बाद इसके स्क्रम्स जो हैं वो अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे ताकि स्क्रम्स हो जाए और इसमें अंडा शामिल करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही मैंने लिया है वन कप गरम दूध लिया है जो बिल्कुल नीम गरम दूध है ज़्यादा गरम दूध नहीं है ताकि हम आसानी से अपना हाथ से जो है डो को प्रिपेयर कर सकें इतना गर्म है ठीक है आपका हाथ बर्दाश्त कर सके तो मैंने वन कप जो है कप की तरिक तकरीबन मैय कर चुकी हूँ जैसे थोड़ा थोड़ा करके कर शामिल करके मैं जो है अपनी डो जो है वो प्रिपेयर कर लूँगी दूध जो है वो सारा शामिल कर लिया है और इसके साथ साथ मैं इसको अच्छे से मिक्स करती जाऊँगी आपको मे भी थोड़ा से दूध की ज़्यादा ज़रूरत पड़े टू टी स्पून या थ्री टी स्पून इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा दूध की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके बाद आप डो को अपने काउंटर पे उतारें और इसे अच्छे से नीट कर लें और देखें कि आपके हाथ पे चिपकनी चाहिए थोड़ी थोड़ी सी डो बहुत हार्ड डो नहीं होनी चाहिए ये वो मैदा मैं है जो मैंने अपने फोर का मैदा से निकाला था ठीक है उसी को यूज़ करेंगे एक्स्ट्रा मैदा जो है वो यूज़ नहीं करेंगे हमारी रेसिपी में ठीक है तो आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से स्मूथ से रेडी हो जाएगी रेडी होने के बाद ठीक है आप देख सकते हैं ये अभी भी मेरे हाथों को चिपक रही है तो ये बहुत अच्छी डो बन जाएगी और इसको बाउल में रखें और फिर एक घंटे के लिए किसी गर्म जगह पर अपने ओवन में भी रख सकते हैं आप इसे और किसी भी हीटेड जगह पर रख कर इसे आप छोड़ सकते हैं और साइज़ में डबल होने तक इसका इंतज़ार कर सकते हैं जब तक साइज डबल नहीं होगा आप अपने डो को फिजिकली यूज़ नहीं करेंगे तो फिफ्टीन एक घंटे के लिए वो गया काम और नेक्स्ट जो है हम यहाँ पर मैंने वन के जी चिकन लिया है बोनलेस और इसमें फ़ोर टेबल स्पून चिकन टिक्का मसाला वन हाफ़ टी हाफ़ टेबल स्पून मैंने डाला है सोया सॉस हाफ़ टेबल स्पून ब्लैक पेपर हाफ टेबल स्पून सॉल्ट और यहाँ पे डाला है वन एंड हाफ़ टेबल स्पून मैंने चिली सॉस इसे अच्छे से मैरीनेट करके 50 से 20 मिनट रखेंगे और उसके बाद मैंने वन बाई एट कप जो है वो ऑयल लिया है ठीक है और उसमें मैं ये वन के जी जो चिकन है वो शामिल करेंगे पिज़्ज़ा जो है हमारा वो बहुत बड़ा बनने वाला है क्योंकि हमारे घर थी पिज़्ज़ा पार्टी इसलिए मैंने दो लार्ज फैमिली साइज़ पिज़्ज़ा रेडी किए थे उसके लिए मैंने वन के ही बोनलेस चिकन लिया है यहाँ भी हम शामिल करेंगे वन टेबल स्पून दड़ा मिर्च और ये जो मैंने टेबल ऑरेंज कलर का स्पून पकड़ा है ये हाफ़ टेबल स्पून है तो इसलिए मैं इसको दो शामिल कर रही हूँ इसे अच्छे से कुक कर लेंगे और तब तक कुक करेंगे जब तक इसका पानी जो है वो ड्राई नहीं हो जाता पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है अब हम इसे सेपरेट कर लेंगे यहाँ पे हमारी डो जो है वो अपने साइज़ में डबल हो चुकी है तो हम अब इससे अपने पिज़्ज़ा प्रिपेयर करेंगे और हम करेंगे पिज़्ज़ा टॉपिंग ठीक है जिससे हम अपनी शेल्फ़ पे काउंटर पे उतार लेंगे और इसको हम अच्छे से इसको फैलाएंगे जितना साइज़ का हमें पिज़्ज़ा चाहिए पिज़्ज़ा बनाने में थोड़ी सी टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं ठीक है तो अगर हाँ आप पिज़्ज़े को बेलने बेल लेते हैं इसे ब्रेड को ठीक है तो इस ब्रेड को बेलने के बाद आप इसे टाइम नहीं देते ठीक है राइज होने का दोबारा अगेन टेन से फिफ्टीन मिनट तक आप इसे दोबारा टाइम दें जब आप इसे पिज़्ज़े को बेलते हैं ठीक है जब से आप बेल लेंगे ये देख लें मैंने बहुत बड़ी ट्रे ली है ठीक है इसमें इस तरह कर दिया और दस मिनट से पंद्रह मिनट तक मैंने टाइम दिया था उसे दोबारा राइस होने का डो राइस होने के बाद मैंने फॉक्स इसमें इस तरह आप भी इस तरह ये ट्रिक्स यूज़ कर सकते हैं और मुझे सबसे अच्छी लगती है डीपीट वालों की पिज़्ज़ा सॉस का फ़्लेवर बहुत ही अच्छा है आपको लगता ही नहीं है कि पिज़्ज़ा घर में रेडी हुआ है वो हाईली ऐसा लगता है जैसे कहीं हाईली जो है वो रेस्टोरेंट से आया गया है बहुत अच्छा रेस्टोरेंट हो कोई ठीक है ये मोजरेला चीज़ और चाटा चीज़ मैंने मिक्स किया हुआ है इसे अच्छे से फैला लें और अपनी मनपसंद टॉपिंग कर सकते हैं हम और मैंने यहाँ पे अपने चिकन टिक्का का पिज़्ज़ा है तो इसलिए मैंने वही टॉपिंग करूँगी और आप ढेर सारी चीज़ यूज़ कर सकते हैं जैसे कि मैं बहुत ज़्यादा चीज़ यूज़ करूँगी यहाँ पर आपको शिमला मिर्च पसंद हो तो आप भी शामिल कर सकते हैं नहीं तो आप चेंज कर सकते हैं मैंने और शिमला मिर्च लिया है उन्हें लंबी लंबी स्लाइसिस में काट लिया है ठीक है और मैंने ग्रीन ऑलिव्स लिए हैं आप ब्लैक ऑलिव्स भी ले सकते हैं ये देखिए हमारा जो और मज़ीद इस पर मैं चीज़ डालूँगी और ये देखिए हमारी जो टॉपिंग है वो अप्रोक्सीमेटली जो है पीज़े की टॉपिंग रेडी हो चुकी है चले जी करीब से लुक देख लें यमी डिलीशियस ठीक है तो मैंने अपने ओवन को प्री हीट पर लगा दिया था और हम वन एटी डिग्री पर इसे ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट तक पेक करेंगे जब तक हमारी जो साइड्स हैं वो ब्राउन ना हो जाएं अब मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इंशाल्लाह आपको बहुत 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 पसंद आएगी और ये किसी की फरमाइश थी ठीक है पिज़्ज़े की रेसिपी इसलिए मैंने इसे अपलोड कर दिया है तो होपफुली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को क्लिक करना अल्लाफि